दोस्तों, सर्दी, खांसी या गला बैठना ये तो आम बात है। अगर आप सर्दी खांसी से परेशान हो गए हो तो ये वीडियो आपके लिए है। आज से आपकी सर्दी खांसी हमेशा के लिए बंद। आपको कितनी भी सर्दी खांसी हो, इस इलाज से 100% निकल जाएगी। अगर आपकी सर्दी खांसी नहीं गई तो डिस्क्रिप्शन में मेरे इंस्टाग्राम की लिंक है, उधर मुझे पर्सनल मैसेज करो और कुछ भी कहो, मैं सब कुछ सुनने के लिए तैयार हूँ। मगर आप ये इलाज एक बार करके ही देखो। दोस्तों, इस इलाज के लिए मैंने इधर वेखंड की पाउडर ली है। दोस्तों, वेखंड ये आपको बाज़ार में कहीं भी मिल जाएगा। मैंने इसको मिक्सर में डाल के इसका पाउडर बनाया है। आपको भी वेखंड का पाउडर बनाना है। दोस्तों, वेखंड के बहुत सारे फायदे हैं। वेखंड आपके शरीर को बाहर के जंतु से बचाता है और छोटे बच्चों की सर्दी खांसी जुकाम ठीक करने में इसका बहुत ज़्यादा फ़ायदा है। वेखंड का पुरातन कालों से सर्दी खांसी के लिए उपयोग होता आ रहा है। दोस्तों, अब मैं ये वेखंड पाउडर में थोड़ा सा पानी मिलाता हूँ। आपको ज़्यादा पानी नहीं मिलाना, बस ये पाउडर गीली करनी है। देखो मैं कैसा कर रहा हूँ, उतनी ही गीली आपको करनी है। दोस्तों, अब ये पाउडर हमारी लगाने के लिए तैयार हो चुकी है। दोस्तों, छोटे बच्चों से लेकर बड़े लोगों तक किसी को भी सर्दी खांसी हो, आप ये पाउडर उसे लगाने के लिए बोलो। अब ये पाउडर कहाँ पर लगाने हैं वो मैं बताता हूँ। आपको ये पाउडर सीने पर, गले पर, नाक के नीचे और माथे पर, जहाँ जहाँ हम सर्दी खांसी होने पर विक्स लगाते हैं, वहाँ पर आपको ये वेखंड की पाउडर लगानी है। दोस्तों, आप ये इलाज 3 दिन तक करो, आपकी सर्दी खांसी 100% निकल जाएगी। और ये इलाज छोटे बच्चों ने किया तो भी चलेगा और बड़े लोगों ने किया तो भी चलेगा। दोस्तों, एक बात ध्यान में रखो, ये इलाज सिर्फ रात में सोने से पहले करना है कि रात में हमारा शरीर स्थिर रहता है और हम सांस लेते रहते हैं। दोस्तों, इस इलाज का दूसरा फायदा ऐसा है, अपने शरीर में ये बैक्टीरिया कीटाणु अंदर आने नहीं देगा, क्योंकि वेखंड बैक्टीरिया और कीटाणु का खात्मा करने में बहुत मशहूर है। ये इलाज मुझे खुद डॉक्टर ने बताया है। दोस्तों, वेखंड का सबसे बढ़िया फायदा ऐसा है, ये हमारे शरीर में किसी भी प्रकार का रोग आने नहीं देता। सभी लोगों को ये सोते समय करना ही चाहिए। इसका बहुत फायदा है और ये सर्दी खांसी तो 3 दिन में ही गायब कर देगा। अगर नहीं हुई तो डिस्क्रिप्शन में मेरे इंस्टाग्राम की लिंक है ही, उधर मुझे पर्सनल मैसेज करो और कुछ भी कहो, मैं सब कुछ सुनने के लिए तैयार हूँ। तो फिर दोस्तों, कैसे लगे आपको ये वीडियो? अगर वीडियो पसंद आई होगी तो एक लाइक करो। अगर आपने अभी तक हमारे इस घरगुती नुस्खे हिंदी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब करो। तो फिर चलो दोस्तों, मिलते हैं किसी न्यू वीडियो पर, तब तक के लिए अलविदा।